अश्विन के संन्यास के बाद अब कौन लेगा भारतीय टीम में आर अश्विन के जगह सबसे पहले ये दो नाम सबसे आगे रेस में है, है। बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी के तीसरे टेस्ट के बाद 18 दिसंबर को आर अश्विन ने अचानक अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट संन्यास लेकर सभी को सौंका दिया था सीरीज के पहले टेस्ट में मौका नहीं मिलने के बाद अश्विन संन्यास लेकर भारत लौटना चाहते थे लेकिन रोहित शर्मा ने एडिलेड टेस्ट के लिए उन्हें रोक लिया अश्विन को लगा कि गाबा में भी उन्हें मौका मिलेगा लेकिन ऐसा नहीं हुआ और गाबा टेस्ट ड्रॉ होते ही अश्विन ने संन्यास की घोषणा कर दी अश्विन अब भारतीय टीम के लिए नहीं खेलेंगे उन्होंने भारत के लिए एक टेस्ट में पांच विकेट हासिल किए अब सवाल यह है कि उनकी जगह कौन भर सकता है बहुत रिप्लेसमेंट में दो नाम सबसे आगे है। आर अश्विन टेस्ट फॉर्मेट में अनिल कुंबले के बाद आई और कभी उनकी कमी नहीं नहीं खेलने दी उमले के बाद वह दूसरा सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज भी बने ऐसे में उनकी कमी भारतीय टीम को महसूस होने वाली है अश्विन की जगह टीम इंडिया में मुंबई के तनुष कोटिया और वशिष्ठन सुंदर भर सकते हैं ये दोनों ही अश्विन की तरह गेंदबाजी के साथ शानदार बल्लेबाजी भी करते हैं वशिष्ठन सुंदर का रिकॉर्ड लाजवाब वशिष्ठन सुंदर भारत के लिए क्रिकेट के तीनों ही फो... फॉर्मेट में डेब्यू कर चुके हैं वह ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ मौजूदा बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी का हिस्सा है -2021 की बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी में वशिष्टन सुंदर ने अच्छा प्रदर्शन किया था सुंदर ने भारत के लिए हाथ टेस्ट में चौबीस विकेट लिए है और बल्ले बाद में अड़तालीस पॉइंट सड़तीस के औसत से तीन सौ सतासी रन भी बनाए है वही बाईस वनडे में तेईस विकेट और बावन टी ट्वेंटी में सड़तालीस विकेट सटकाय से तनुष कोटिया का शानदार स्पिनर ऑलराउंडर वही तनुष कोटिया घरेलू क्रिकेट में लगातार अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं ईरानी ट्रॉफी में उन्होंने मुंबई के लिए नंबर पर उतरते हुए चौदह रनों की शतकी पार खेली थी तनुष ने अब तक तैरिस प्रथम श्रेणी में मैच में इकतालीस पॉइंट एक विकेट औसत एक हजार सौ रन बनाने के साथ एक सौ एक विकेट भी छटकाए हैं वहीं लिस्ट के क्रिकेट में उन्होंने 20 क्रिकेट और तैंतीस टी ट्वेंटी मैच में तैंतीस विकेट सेट किए थे मित्र ऐसे ही क्रिकेट रिलेटेड वीडियो देखने के लिए हम।